इस वीडियो की कमेंट्स के मजे लो, अच्छे लगे तो लाइक ठोक कर जाना। तो चलिए शुरू करते हैं। आपके होने वाले हस्बैंड की मिनिमम सैलरी कितनी होनी चाहिए? पर मंथ एटलीस्ट 5 लाख। 5 लाख। भूत पिशाच निकट नहीं आइए देखते हैं। दीदी आप खुद को मिरर में कभी देखे हो? 300 में इससे अच्छा मिलेगा। शाबाश बेटा। अगर मेरा सैलरी 5 लाख हो गया तो तेरे को काम वाली बनाऊंगा पहले। ये भगवान क्या जुल्म है। दीदी पीछे समंदर में कूद जाओ।